माय गॉड, इतना गहरा खाड़ा है इसके अंदर। हमें लगता है कि ये इसके अंदर से पानी निकलता होगा, कि हमें लगता है कि कोई स्नेक जैसी चीज़ इधर हो सकती है। और ये देख सकते हो कि दिखने में काफ़ी ख़तरनाक लग रहा है हमें। और इसके अभी ही हमें लगता है कि किसी स्नेक के निशान दिखाई दे रहे हैं हमें। ऐसी जगहों पे स्नेक में मिल सकते हैं।